अस्सलाम वालेकुम गाइस। कैसे आप सब? उम्मीद है ठीक ठाक होंगे, मज़े में होंगे, खैरियत से होंगे। मैं ठीक हूँ, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। बस ये है कि कमज़ोरी इतनी ज़्यादा हो रही है ना कि मेरे हाथ पैरों में से दर्द नहीं जा रहा। सोदा बच्चे लेकर आ गए हैं, ये रखा हुआ यहाँ पे, बस मेरी बनाने की हिम्मत नहीं हो रही। बहुत ज़्यादा मजबूरी में गाइस मैं खाना बना रही हूँ, क्योंकि बुखार ने ना मुझे बिल्कुल तोड़ दिया। ये है कि काम तो करना है, अम्मी के 8 दिन आराम करके आई हूँ, लेकिन अभी भी बस हाथ पैर मेरे ऐसे हो रहे हैं ना कि दुख रहे हैं। दर्द तो एक तो ये तो दर्द हो रहा है कि गोली खा ली ठीक हो गया, दुख रहे हैं हाथ पैर ना बुखार की वजह से। और ये अनस मेरा तोता ही लाया था, लव बर्ड्स है ये पीच फेस वाले, तो ये बहुत प्यारे हैं। अभी ये बहुत ज्यादा शोर कर रहे थे, जैसे ही मैंने कैमरा ऑन करा है पता नहीं ये चुप क्यों हो गए, वरना बहुत प्यारी प्यारी आवाजें निकाल रहे थे ये देखो, बहुत प्यारे लग रहे हैं। घर का कुछ इस तरह का असर हुआ हुआ है। ये देखें गाइस, ये मेरा बेटा मेरे लिए मैट्रेस लेकर आया था। ये देखें कि मम्मा बेड तो जाहिर सी बात है हमारा है नहीं, और पलंग जो है वो जाम हो गया, पता नहीं क्यों नहीं खुल रहा। तो ये मेरा बच्चा मेरे लिए गद्दा लेकर आया था, और घर में बस ये देखें इस तरह का कुछ असर हुआ पड़ा था, और मैं बिल्कुल अकेली हूँ। तो दिल भी मेरा इतना घबरा रहा है ना। घर से बात है, मैं अम्मी के 8 दिन लेकर आई हूँ, तो वहाँ पे इतना ज़्यादा माशाल्लाह शोर-गुल होता है, बच्चे होते हैं और सब होते हैं, कोई ना कोई दिखता ही रहता है। अम्मी, बहनें, भाभियाँ वगैरह, बच्चे होते हैं। यहाँ पे मैं बच्चे और हस्बैंड काम पे चले गए, किंजल स्कूल गई हुई है, तो मैं इतनी ज़्यादा अकेली बस बोर हो रही हूँ ना, घबरा रही हूँ, और दिल घबरा रहा है बहुत ज़्यादा। ये देख सकते हैं आप सामने जो बिल्डिंग है गाइस, ये बारिशों में बन भी थी, और अभी मैं अम्मी के यहाँ से नोटिस लेके आई हूँ, तो अभी देखें ये बन भी गई है माशाल्लाह से। बहुत जल्दी जल्दी काम हुआ। भाई तुम लोग ही कुछ बोल लो, शोर कर लो, कुछ तो बोल लो। खामोश बैठे हुए दोनों बिल्कुल। देखें ये रहे। और अब देखो अनस भाई तोते लाए मेरी सिस्टर माशाल्लाह। तोते मेरी बहनोई को तोतों का बहुत शौक है। अभी तो खैर वो बाहर चले गए, लेकिन जब वो यहाँ पर थे तो गाइस वो नाम नहीं याद आ रहा मुझे, पता नहीं क्या नाम है गाइस उन तोतों का। मैं अपनी सिस्टर से पूछ के ना फ़ोन पे फिर बताऊंगी गाइस। उसने माशाल्लाह मेरी सिस्टर ने तोतों को इंजेक्शन उसे पाला है, उनको इंजेक्शन से सेरेलैक वगैरह और जो इनकी फीड वगैरह होती है वो खिलाती थी, और माशाल्लाह वो तोते पल जाते थे उससे। छोटे छोटे से मेरे बहनोई जो है बच्चे लाते थे तोतों के, और वो माशाल्लाह उन्हें खिला खिला के बड़ा कर दिया करती थी। ये इनकी फीड है, पता नहीं क्या खाते हैं, ये मिक्स बाजरे हैं, ये क्या क्या है। मिठू, उसको देखो कहाँ भाग गया रोशनी से डर के। आओ। हाँ गाइस, मुझे उन तोतों का नाम आ गया यार, वो होते ग्रे पैरोट्स, और वो जो है इसी तरह की छोटी सी डब्बी में लकड़ी के बुरादे में वो बच्चे होते थे, और वो माशाल्लाह इतने बड़े बड़े हो जाते थे कि उनको देख के ना डर लगता था, और वो इतनी वसा की कोई आवाज़ें निकालते थे, और बिल्कुल चील की तरह बड़े हो जाते थे। तो अब ये है कि देखिए ये तो बढ़ते नहीं है, बस ये है ये खूबसूरती के लिए होते हैं। बाकी अभी ये आज अनस इनको फर्स्ट टाइम नीचे लाया है, ये ऊपर वाले रूम में थे, तो ज़रा कुछ घबरा रहा है। जब तक अनस था तो अनस की आवाज़ से तो बड़ा शोर कर रहे थे, और दूसरे तोतों की आवाज़ सुनते हैं, इनको मोबाइल पे दूसरे तोतों की आवाज़ सुनाओ ना तो ये शोर करते हैं बहुत ज़्यादा। मैं भी आपको एक एक्सपेरिमेंट भी करके दिखाती हूँ। देखिए गाइस, मैं इनको दूसरे तोतों की आवाज़ सुना रही हूँ, तो अभी जो है ना ये बोल नहीं रहे, बोलेंगे तो मैं आपको दिखाऊँ। यही पैरों ने हमारे, मगर हमारे तोतों के जो फेस है ना वो पीच है, बहुत प्यारे। इसका ब्लैक मुंह है, उनके ब्लैक नहीं है फेस, उनके फेस पीच कलर के हैं। देखेगा इसी अपनी नस्ल वाले तोतों की वॉइस पे रिप्लाई कर रहा है। अभी छोड़ के देते प्राइस इतने तेज है ना, ये देखें।
देखिए, जानवर हो चाहे इंसान हो, हर कोई अपनी ज़बान की यानी कि बात समझता है अपनी। और ये तोते भी माशाल्लाह, आप शोर देखें इनका। जैसे मैं ज़ाहिर सी बात है इंसान हूँ, मैं इनसे बात कर रही हूँ तो ये मुझे जवाब नहीं दे रहा, लेकिन जैसे ही इन्होंने तोतों की आवाज़ सुनी फ़ौरन से बोलना शुरू हो गया। और अब मैंने मोबाइल बंद कर दिया तो अब आप देखें ये चुप हो गया। ऐसे बोल रहे हैं थोड़ा थोड़ा। आवाज़ इनकी बहुत प्यारी है, गूंज रही है पूरे घर के अंदर। अभी एक तरीके से ये और बोलते हैं, वो अनस ने सुनाई थी मुझे आवाज़, लेकिन उस तरीके से ना ये बोल नहीं रहे। ये देखिए, मैंने मोबाइल बंद कर दिया ये, और अभी ये शोर कर रहे हैं। अभी बोल रहे थे, पता नहीं गाइस ये इतने तेज़ है मुझे तो समझ नहीं आ रहा। तो हाथों पे देखे मेरे अभी भी गरम है, उंगलियां सूज रही है ना मेरी अभी भी। ये और पैर तो बहुत ही मोटे हो रहे हैं गाइस मेरे। ये देख सकते हैं आप, सूजन देखें कितनी आ रही है। और ये नील भी पड़ रहा है कपड़ों को गोश के अंदर। और ये गरम देखें आप, किस कदर गरम हो रहा है पैरों में। ये देखें, दुआ करें कि आपकी सिस्टर जल्दी से ठीक हो जाए और पहले जैसे दोबारा से दमदार से ब्लॉगिंग करने लग जाऊं। अभी तो ऐसी बुझे बुझे ले जाए में हो रही है बस। ज़्यादा बड़ा आज का लगता है ब्लॉग नहीं बना पाऊंगी मैं। और आज के खाने में मैं टिंडे मुर्गी बना रही हूँ, जो कि मुझे भी फ़ायदा देगा। मुझे अलग से अपने लिए कुछ बनाना नहीं पड़ेगा और सब घर वाले भी शौक से खा लेंगे। गाइस, शाम का टाइम हो गया है, बज रहे हैं शाम के 7। और ये टीवी देखने के लिए हम बैठे हैं, लेकिन ये इतना शोर कर रहे हैं कि क्या लगाएं। ये देखें, टीवी ऑन करा हुआ है लेकिन चला नहीं पा रही मैं, क्योंकि ये बहुत जोर जोर से बोल रहे हैं। या तो गूंगू की तरह बैठे रहेंगे या एकदम से इतना ज्यादा शोर करते हैं। असल में मैं अपनी अम्मी को कॉल करके दिखा रही थी, तो ये उनके सामने शोर करना शुरू हुआ, तो बस जब से ही शोर ही करे यार। रात को तो भाई मैं इनको ऊपर ही भेजूंगी, अपने बेटे को बोलूंगी इनको ऊपर लेके जाओ, क्योंकि ये बहुत ज्यादा शोर कर रहे हैं। अल्लाह माफ़ करे, आजकल जो बुखार का एक वायरस फैला हुआ है वो बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक है। जिसको भी हो रहा है बुखार, बुखार तो चला जाता है 3-4 दिन में, लेकिन बाद में जो बोन्स के अंदर पेन हो रहे हैं ना गाइस, वो बहुत ज़्यादा तकलीफ दे है। यानी कि बुखार से तो वैसे बंदा कमज़ोर हो जाता है, और फिर उसके बाद जब ये दर्द रहता है 1-1.5 हफ्ते आपकी हड्डियों में, तो बस समझ लो हड्डियों का पुर्जा से निकल जाता है। और मेरे साथ तो ऐसा हुआ कि मुझे बुखार में जो है शुगर भी हाई हो गई थी और ब्लड प्रेशर भी बहुत ज़्यादा हाई हो गया था, बुखार भी बहुत ही ज़्यादा ही कुछ हो रहा था। तो बहुत तकलीफ है हाथ पैरों में, और पैर तो मेरे इतने सूजने लगा कर इतने मोटे हो रहे हैं कि जैसे मेरे को भी प्रेगनेंसी में हुआ करते थे, अभी भी इतने ही मोटे हो रहे हैं। मेरी कज़न को भी हुआ था, मैंने उससे पूछा, थोड़ी मालूमात करी, तो उसने भी मुझे यही बताया कि जो है बुखार तो उतर जाएगा, लेकिन उसके जो पीछे बाकी साइड इफेक्ट्स हैं ना वो रहेंगे, यानी कि आपको आफ्टर आफ्टर पेन होता रहेगा। अभी आज फिर से मेरे साथ यही होता कि दिन के टाइम में जब मैंने खाना वाना बनाया, काम करा, तो उसके बाद जो मेरे शोल्डर में बहुत पेन होने शुरू हो गया था, जिसकी वजह से मैं काफ़ी डर गई थी कि ये दर्द तो मुझे बहुत ज़्यादा हुए थे। मेरे ड्रिपें चढ़ी हैं गाइस, 2-2 ड्रिपें लग रही थी इमरजेंसी में, मुझे लेकर गए। और फिर बाकी एक फैमिली डॉक्टर है जो कि बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव हो जाते हैं, वहाँ से मैंने ट्रीटमेंट करवाई। तो आप यकीन करें कि जिनके पास बेचारों के पास पैसा नहीं होता, वो प्रॉपर दवाई नहीं ले पा रहे, या किसी बिल्कुल लोग कम यानी कि बिल्कुल लो डॉक्टर से दवाई दे रहे हैं, जो कि आपको काफ़ी हल्के चार्जेस में दवाई दे देते हैं। बस सारी बात ये होती है कि दवाई से आपको फ़र्क पड़ना चाहिए, शिफा मिलनी चाहिए। डॉक्टर का क्या है, छोटा बड़ा हो, लेकिन जाहिर सी बात है जिस डॉक्टर की दवाई मुझे लगती है तो उनकी तो बहुत महंगी आती है। जाहिर सी बात है उनके पास जाने के लिए आप कम से कम भी मरे से मरे 2,500 रख लें, तो मेरा इतने का ही रोज़ाना खर्चा आ रहा था। 2500 तक के मेरे रोज़ के लग रहे थे, जिसके अंदर ये कि गाइस मेरे 17-18 हज़ार रुपये जो है एक हफ्ते में लग गए थे। वो भी इसके अंदर मेरी दवाइयाँ भी आ रही थी, किराया भी था, डॉक्टर की फीस भी थी। तो बस ये है कि ये डॉक्टर हमारे पूरे ख़ानदान के ही फैमिली डॉक्टर हैं। काफ़ी फैमिली से बाहर के लोग भी हैं, जैसे कोई दुख तकलीफ में होता है तो हम लोग बता देते हैं,
या फिर डॉक्टर के पास चले जाएँ तो आपको बहुत आराम आएगा। यानी कि आप यानी कि पहली ही डोज़ में उसके आपको फ़र्क पता चलेगा, आराम आएगा। लेकिन भई अभी तो जो मेरी हालत थी ना, वो गाइस ऐसी हो रही थी ना, बस अल्लाह माफ़ करे कि वो एक दिन की दवाई से फ़र्क पड़ने वाला नहीं था। डॉक्टर ने बोला 3 दिन तो आपको डेली एंटीबायोटिक जो है ट्रिपें लगेंगी, जिसकी वज़ह से आपकी जो है थोड़ी कंडीशन स्टेबल हो जाएगी। तो फिर ये है कि जाना पड़ा और अम्मी के घर से 3 माले उतरने गाइस बड़ा मुश्किल होता था। क्योंकि मेरे से तो एक कदम नहीं चला जा रहा था। तो आप खुद सोचो 3 मंजिल में किस तरह होती। तो असल में मकसद मसला सारा ये है ना कि घर में मेरे कोई है नहीं। सही है ना, बच्चे और हस्बैंड काम पे चले जाते हैं। अब किंजा बच्ची है मेरी, वो भी अभी कितना घर संभाल लेगी। तो फिर इस वजह से अम्मी का जाना पड़ गया। तो और दूसरी बात ये है कि मेरे घर में कमोड नहीं है, ठीक है ना, डब्ल्यूसी है। और गाइस मेरी टांगों की जो हालत थी ना, वो इस कदर तकलीफ हो रही थी ना कि मैं आपको बता नहीं सकती। यानी कि बैंड नहीं हो जा रहा था, बैठा नहीं जा रहा था, बिल्कुल भी टांगे मोड़ी नहीं जा रही थी। तो कमोड की वजह से भी अम्मी के घर पे 1 हफ्ते मुझे रुकना पड़ा। जब मेरी तबीयत ठीक हुई है, टांगे चलने फिरने के काबिल हुई, मेरी अम्मी ने मुझसे पूरी तसल्ली करी कि ठीक हो ना, घर जा सकती हो, काम कर सकती हो तो जाना, वरना तो मत जाना। तो बस यही है सारा। अभी आपको मैं अपना पैर दिखाऊं तो गाइस अभी भी आप देख सकते हैं कि ये किस कदर सूझ रहा है, अल्लाह माफ करे। ये देखो, और इसके ऊपर ना नील भी आ रहा है, ये नशे लेकर गाड़ी में सूझ रही है। इतने अजीब से भद्दे से टेढ़ हो रहा है, अल्लाह माफ करे, बस अल्लाह किसी के लिए ऐसे टेढ़ ना करे। ये सब तकलीफ की वजह से हो रहा है। चलो गाइस अब मैं इस वीडियो को एंड करूंगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब करेगा, दुआ में याद रखिएगा। और हमारे लव बर्ड्स के लिए प्यारे प्यारे से कमेंट करिएगा और लाइक ज़रूर करिएगा। वीडियो अच्छी लगा करे तो लाइक करें, बहुत ज़्यादा अच्छी लगा करे तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलूंगी आपसे फिर किसी नए अच्छे से लोग को। जब तक के लिए इजाज़त दीजिए, टाटा बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।